सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डार्विन और आज की जो ये वीडियो है ये नॉर्मल वीडियो है। एक कह सकते हैं एक व्लॉग टाइप का है। तो मैं आजकल आपको पता ही है लॉकडाउन चला है, तो आजकल 10-12 दिन से मैं रूम पे ही हूँ और आज 10-12 दिन के बाद मेरी नाइट ड्यूटी है, नाइट शिफ्ट है। तो मैं अभी सो कर उठा हूँ जस्ट। तो मैं आपसे आज नाइट शिफ्ट के बारे में कुछ शेयर करूँगा। इस ब्लॉग को पूरा देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। रेडी हो गया हूँ ऑफिस के लिए। मैं जस्ट वेट करूँगा गाड़ी के लिए, गाड़ी का कैब आएगी तो उसके बाद मैं जाऊँगा ऑफिस और आपको बताऊँगा ड्यूरिंग लॉकडाउन एयरक्राफ्ट पे क्या क्या होता है, एयरपोर्ट ओपन होता है या नहीं होता है, इसके बारे में आपसे बात डिस्कस करूँगा। और अगर एयरपोर्ट ओपन होता है तो एयरक्राफ्ट पे क्या काम होता है लॉकडाउन के ड्यूरिंग, जो भी डेली काम होते हैं उस पर मैं ट्राई करूँगा, आपको कोशिश करूँगा बताने की कि क्या क्या काम होते हैं ड्यूरिंग लॉकडाउन। ओके, स्टे ट्यून्ड। सो गाइज, अब मैं जा रहा हूँ ऑफिस। कैब आ गई है नीचे तो मैं जा रहा हूँ, तो चलिए। रोड एकदम सुनसान है, गिने चुने लोग ही रोड पे घूम रहे हैं। तो मेन रोड तक मुझे पैदल जाना पड़ रहा है क्योंकि अंदर गाड़ी नहीं आएगी, तो मेन रोड तक मैं पैदल जा रहा हूँ। एकदम सुनसान रोड है, गाड़ी यहीं आ गया। तो मैं ऑफिस पहुँच गया हूँ और जो यहाँ पे जो व्यू है वो एक डरावना सा व्यू है। आप दूर दूर तक कोई नहीं है, एकदम सुनसान। तो सर गाइस, अभी टाइम हुआ है 12 रात के। तो एयरक्राफ्ट पे डेली काम नहीं होता है लॉकडाउन के टाइम पे। इस पर आपकी एयरक्राफ्ट पे आवर के ऊपर डिपेंड्स करता है आपका काम। जो भी काम होता है, जो भी टास्क आते हैं वो टाइम पीरियड के साथ आते हैं। जैसे 7 डेज़ इंस्पेक्शन हो गया, तो 7 डेज़ इंस्पेक्शन आपका होता है लॉकडाउन के ड्यूरिंग। मैंने लास्ट शिफ्ट पे किया था। और लॉकडाउन पे अगर आप सोच रहे हो कि एयरक्राफ्ट एयरपोर्ट मतलब फ़्लाइट्स कैंसिल हैं या कुछ भी, तो मतलब एयरपोर्ट क्लोज़ है, तो ऐसा कुछ नहीं है। एयरपोर्ट हमेशा ओपन रहता है। अभी लास्ट टाइम से जब से लॉकडाउन हुआ है तब से एयरपोर्ट ओपन है 24 आवर्स। यहाँ पे शिफ्ट चलती है, रोटेशन में चलती है। हाँ, नंबर ऑफ़ स्टाफ कम हो गया है, तो बाकी काम होता है बट काम उतना नहीं होता है जितना एक्चुअल होता है। मीन्स अगर 100% वर्क होता है तो उसका 10% भी काम नहीं होता है। नॉर्मल आपका मेनली जो आपका नाइट पे इंस्पेक्शन रहता है वो आपका जितने भी कवर्स रहते हैं एयरक्राफ्ट पे, जितने पिट आउट कवर्स हैं या जितने भी ओपन एरिया रहते हैं एयरक्राफ्ट पे, जैसे एयर इंजन का इंटेक हो गया, उसका एग्जॉस्ट और APU का आउटलेट हो गया, या बैग्स इनलेट आउटलेट, जो जितने भी आपके ओपन एरिया रहते हैं, चाहे वो आपका ड्रेन पॉइंट हो, ठीक है, ड्रेन होस्ट पॉइंट हो, तो वो सभी जितने भी ओपन एयर जहाँ से किसी इंसेक्ट या किसी बर्ड के अंदर जाने के चांसेस रहते हैं, उन सभी को हम कवर करते हैं। ये हर एक एयरक्राफ्ट पे कंपल्सरी रहता है। इस पर रात में ये भी देखा जाता है कि एयरक्राफ्ट सिक्योरली पार्कड है या नहीं, चॉक्स पोजीशन पे है या नहीं, कहीं डिस्प्लेस तो नहीं कर दी किसी ने, या अगर रहता है तो उस चीज़ को हम एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस टेक्नीशियंस और इंजीनियर्स के सुपरविज़न में ये सब मॉनिटर करते हैं नाइट में। और ज़रूरी नहीं यही काम होगा, कभी कभी काम वेरी करता है, डेली सेम काम नहीं रहता है। ये मतलब ये काम वो है जो करना ही है, ठीक है।
मतलब ये कंपलसरी है, ओके। और अगर एडिशनल वर्क आता है तो वो तो करना ही है। तो नाइट में आज मैं आया हूँ काफ़ी दिनों बाद, मैं फुल प्रिकॉशन के साथ आया हूँ रूम से। तो मैंने मास्क पहना है, ग्लव्स लगाए हैं और मीन्स हाफ बाजू नहीं फुल स्लीव पहना है। तो कोशिश आप भी करिए जब भी आप घर से बाहर निकलते हो तो मास्क पहन के निकले और कम हैंड हाथ पे ग्लव्स जरूर लगाएं और कोशिश करिए कि घर से बाहर ही ना निकले। ये जो कुछ इंडस्ट्रीज़ है, डिपार्टमेंट्स हैं जिन्हें शिफ्ट पे आना पड़ रहा है, ठीक है, उनकी भी मजबूरी है, तो वो काम को स्किप नहीं कर सकते। तो इसलिए और अगर आपके मतलब अगर आप बिना काम से बाहर निकले तो के लिए भी ख़राब है और साथ ही आप दूसरों की लाइफ को भी डेंजर में डाल रहे हो। तो इसलिए कोशिश करिए कि आप घर पे रहिए, सेफ रहिए